आज के लीला का शीर्षक है छल भरी वंचना। नौका विहार की योजना बनी। निकुंज से श्री प्रिया और प्रियतम चल पड़े। कालिंदी कुल के लिए और उनके साथ चल पड़ी सेवा परायणा सखिया, मंजरिया और सहचरिया। श्री ललिता जी के निर्देशानुसार गायन नर्तन से संबंधित आवश्यक सहयोगी उपकरण मंजरिया ले चल रही है, जैसे कि बीना, सारंगी, मृदंग, करताल, घुंघरू आदि विविध उपयोगी सामग्री लेकर वे त्वरित गति से आगे बढ़ रही है, जिससे कि वे प्रिया प्रीतम के पहले ही श्री यमुना तीर पर पहुंच जाए तथा इन सामग्रियों को नौका में यथास्थान रख दें। श्री यमुना विहार के लिए तट पर नौका लगी हुई है। नौका में एक किनारे श्री प्रिया प्रियतम के विराजने के लिए मखमली सिंहासन सज्जित है और तट पर खड़ी मंजरिया सहचरिया श्री प्रिया प्रियतम की प्रतीक्षा कर रही है। श्री प्रिया प्रियतम के पधारते ही हर्ष की बाढ़ आ गई। सभी नौका की ओर अग्रसर हो रहे हैं। श्री प्रियतम ने कहा, प्रिय, तट पर जल में जहाँ नौका है वहां तक जल एकदम छिछला है, अतः चली चलो। श्री प्रियतम के संकेत के अनुसार श्री प्रिया जी आगे बढ़ी। जल में शरण रखते ही जल टखने तक आ गया और घाघरे की कोर भीग गई। इधर कोर का भीगना था कि तक्षण उपाल भंग में बंकी भ्रूलतिकाएं कुछ वक्र होती। श्री प्रिया जी ने अधरों से तो कुछ नहीं कहा, परंतु उन बंकी भ्रू ललिताओं की वक्र भंगिमा ने श्री प्रियतम से न जाने कितना कह डाला। यह तुमने क्या किया? श्री प्रियतम भी चुपचाप उस वक्र भंगिमा को एक टक निहार रहे थे। श्री विशाखा जी ने झुककर घाघरे को किंचित ऊंचा कर दिया। श्री प्रिया जी के चढ़ जाने के बाद श्री प्रियतम नौका पर चढ़े। फिर सभी सखिया, मंजरिया, सहचरिया भी चढ़ गई। सखियों ने नौका की डांड संभाली और नौका श्री यमुना जी के नहरों पर लहराती हुई तीरने लगी। मैं एक किनारे बैठे थे और पास में थी श्री विशाखा जी। मैं अपनी जिज्ञासा को छिपा नहीं पाई और उनसे पूछ बैठी, श्री प्रियतम से ऐसी भूल कैसे होगी? श्री विशाखा जी ने कहा, तू सचमुच बड़ी सरला है। अरे वह भूल जानबूझ कर की गई थी। मैंने पूछा, क्या जानबूझकर भी ऐसा किया जा सकता है? श्री विशाखा जी बोली, अरे बावली, यही तो बात है। तू समझती क्यों नहीं? उस मन मंथनकारी बंकिम भ्रू भंगिमा को देखने की लालसा से प्रेरित होकर ही श्री प्रियतम ने छल से वैसा किया था। मेरे मुख से फूट पड़ा, हाय ऐसी छलना, ऐसी वंचना। मैं मन ही मन उस वंचना को प्रणाम कर रही थी और कह रही थी, उस वंचना की जय हो। बार बार बंदी बंदी जाओ।